तो इतनी सब मुसीबत तो झेल ही रहे हो, तो और कितने ट्विस्ट एंड टर्न्स दिखाने वाले हो गुलाम? मिस्टर राहिल काजी हमारे राइटर हैं। आप प्लीज़ एक इंटरव्यू उनसे लीजिए क्योंकि मुझे कोई आइडिया नहीं कि क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स है। लेकिन ऑब्वियसली होंगे बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स। क्या होंगे वो मुझे नहीं पता, क्या मुझे नहीं पता, बट हर एपिसोड में हम कुछ ऐसा कर रहे हैं कि ओ शिट ये क्या वो क्या। अब कल जो मैं शूट कर रहा हूँ वो बहुत ही स्ट्रेंज और बहुत ही, आप जब देखोगे आप कहोगे ये क्या है। तो या अब वो अच्छा। क्या है मैं नहीं बताना चाहता, प्लीज़ अच्छा, आप लोग आओगे ही तब पता चले। हाँ सॉरी बोलिए। बात करें मॉर्निंग के सीन की, नीति को सॉरी शिवांगी को सोने नहीं दिया जा रहा है। हाँ रंगीला कुछ ऐसे काम करे, क्या हो रहा है वो मेरे मालिक ने कहा था कि ये दोपहर को सोती है फिर रात को सोती नहीं है ठीक से और ये वो, तो कहा कि इसकी नींद ख़राब करो, इसको सोने ना दो दोपहर को, ये सिर्फ रात को सोए। तो ये रीज़न था और फिर मालिक के आदेश का पालन तो करना मेरा काम है। तो मैंने फिर वही उन्हें सोने ना दिया। वो सोने की कोशिश की, चेयर से ही घुमा दिया, घूम गई, फिर उठाया और फिर थोड़ा इमोशनल सीन हो गया क्योंकि वो चली गई। उन्होंने कहा कि यार अगर मैं सो गई तो आपके मालिक आपको मारेंगे, इसलिए अब मैं सोऊंगी ही नहीं भले ही मुझे नींद आए। तो तो ऐसा रंगीला को कितना माइंड चलाना पड़ा नीति को जगाते रहने के लिए। नीति को तो सॉरी शिवांगी को। कोई कुछ नहीं, मैंने एक बार कहा वो इमोशनल हो गई और फिर वो मान गई। वो खुद ही बोलती है कि मैं नहीं सोऊंगी क्योंकि अगर मैं सो गई तो आपके आपके मालिक आपको आपको सजा होगी। सज़ा देंगे। तो बेचारी इतना प्यार करती है तो उसके प्यार का फ़ायदा तो मैं उठाता ही हूँ। तो ऐसा हो गया सी। तो तो रंगीला को कभी इमोशंस जागेंगी। नहीं नहीं जागते हैं यार कभी कभी, ऐसे क्या कभी जागेंगे, बीच बीच में जागते हैं फिर वो सो जाते हैं। हाँ वो, अम्मा आ जाते हैं। हाँ क्योंकि वो मालिक की वजह से यार, एक दिन मालिक सो जाएंगे तो फिर ये पूरे जाग जाएंगे, उनको सुला देंगे। रंगीला को अपना पति मानती है, वो बेचारी काढ़ा बना के लेके आई तो काढ़ा पी लिया और ठीक हो गई। ए इधर आ, प्लीज काढ़ा कम। क्यों दिया मुझे बताओ। Look at him, how he's calling. वाई यू गॉट काढ़ा फॉर मी। Because you're coughing. देख कितनी अच्छी है बेचारी। मगर शिवानी ने थैंक यू एक्सेप्ट नहीं किया रंगीला का। हैं, कैसे करेगी। Accept किया नहीं किया. नहीं किया। Accept वो बदले बदले ना वो. अगर if I helped you, you have to help me. ऐसा था ना? नहीं हाँ नहीं वो नहीं नहीं. Actually उसने मेरे को कुछ promise किया था तो इसलिए मैं उसको पूछ रही कि thank you. डायलॉग भूल गई जो भी था. भूल, आज हमारा दिन आज हमारा बहुत दिन नहीं अच्छा है. चल रहा है। हम लोग सब कुछ भूल रहे हैं जो कर रहे हैं। तो हाँ काढ़ा इसने पिलाया, बड़ा अच्छा लगा। काढ़ा कड़वा था लेकिन मैं, मेरी खांसी ठीक हो गई है अभी, मैं काफ़ी ठीक हूँ। जा तेरा शॉट है, जा। शॉर्ट रेडी है, शॉर्ट हो जाए फिर आप करिएगा प्लीज। अच्छा इनका तो कहाँ कौन सी अभी अच्छा तो रंगीला ने फाइनली शिवानी को उनके मामा जी से मिला दिया है। हाँ जी लेकिन शिवानी को ये बात पता नहीं थी, तो रंगीला ने ऐसा क्यों प्लान किया? क्योंकि किसी को पता ना चल जाए। अगर मैं उसे बता देता एक्साइटमेंट में वो किसी को बता दे या मालिक को पता चल जाए, तो मैंने सीधा उसे किडनैप किया और सीधा ले आया जहाँ पे मामा जी थे और रात के अंधेरे में लाया ताकि किसी को पता ना चले, गार्ड वार्ड्स को। फिर भी एक गार्ड आ गया। जब गार्ड आया मैंने उसी को मार दिया। मैंने कहा साले तेरी वजह से ये सब होने वाला था, उस पर डाल दिया मतलब बेसिकली। तो इतनी सब मुसीबत तो झेल ही रहे हो, तो और कितने ट्विस्ट एंड टर्न्स दिखाने वाले हो गुलाम? मिस्टर राहिल काजी हमारे राइटर हैं। आप प्लीज़ एक इंटरव्यू उनसे लीजिए क्योंकि मुझे कोई आइडिया नहीं कि क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स है। लेकिन ऑब्वियसली होंगे बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स। क्या होंगे वो मुझे नहीं पता, क्या मुझे नहीं पता, बट हर एपिसोड में हम कुछ ऐसा कर रहे हैं कि ओ शिट ये क्या वो क्या। अब कल जो मैं शूट कर रहा हूँ वो बहुत ही स्ट्रेंज और बहुत ही, आप जब देखोगे आप कहोगे ये क्या है। तो या अब वो क्या है मैं नहीं बताना चाहता, प्लीज़ अच्छा आप लोग आओगे ही तब पता चले। हाँ सॉरी बोलिए। बात करें मॉर्निंग के सीन की, नीति को सॉरी शिवांगी को सोने नहीं दिया जा रहा है। हाँ रंगीला कुछ ऐसे काम करे, क्या हो रहा है वो मेरे मालिक ने कहा था कि ये दोपहर को सोती है फिर रात को सोती नहीं है ठीक से और ये वो, तो कहा कि इसकी नींद ख़राब करो, इसको सोने ना दो दोपहर को, ये सिर्फ रात को सोए। तो ये रीज़न था और फिर मालिक के आदेश का पालन तो करना मेरा काम है। तो मैंने फिर वही उन्हें सोने ना दिया। वो सोने की कोशिश की, चेयर से ही घुमा दिया, घूम गई, फिर उठाया और फिर थोड़ा इमोशनल सीन हो गया क्योंकि वो चली गई। उन्होंने कहा कि यार अगर मैं सो गई तो आपके मालिक आपको मारेंगे, इसलिए अब मैं सोऊंगी ही नहीं भले ही मुझे नींद आए। तो तो ऐसा रंगीला को कितना माइंड चलाना पड़ा नीति को जगाते रहने के लिए। नीति को तो सॉरी शिवांगी को। कोई कुछ नहीं, मैंने एक बार कहा वो इमोशनल हो गई
और फिर वो मान गई, वो खुद ही बोलती है कि मैं नहीं सोऊंगी क्योंकि अगर मैं सो गई तो आपके आपके मालिक आपको सज़ा देंगे। तो वो बेचारी इतना प्यार करती है तो उसके प्यार का फ़ायदा तो मैं उठाता ही हूँ। तो ऐसा हो गया सी। तो लेकिन अब कभी इमोशंस जागेंगे। नहीं नहीं, जागते हैं यार कभी कभी, ऐसे कि कभी जागेंगे, बीच बीच में जागते हैं, फिर वो सो जाते हैं। हाँ वो, हाँ क्योंकि वो मालिक की वजह से यार, एक दिन मालिक सो जाएंगे तो फिर ये पूरे जाग जाएंगे, उनको सुला देंगे।